गहरे समुद्र में ऑली ऑक्टोपस और दो झींगे चमकी और रॉकी बहुत अच्छे दोस्त थे। वे हर दिन लुकाछिपी खेलते थे। ऑली अपने रंग बदलने की अनोखी ताकत से चट्टानों में छुप जाता, लेकिन चालाक चमकी और तेज रॉकी उसे ढूंढ ही लेते। उनकी यह दोस्ती पूरे समुद्र में मशहूर थी। एक दिन खेलते खेलते ऑली एक पुराने मछली पकड़ने के जाल में फंस गया। उसने बहुत कोशिश की, लेकिन बाहर नहीं निकल सका। चमकी और रॉकी घबरा गए, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। उन्होंने अपनी छोटी छोटी दांती से जाल काटना शुरू कर दिया। धीरे धीरे मेहनत और धैर्य से उन्होंने जाल को काटकर ऑली को आजाद कर दिया। ऑली ने खुशी से झींगों को गले लगाया और कहा, आज समझ आया कि दोस्ती में चालाकी से ज्यादा भरोसे और साथ की जरूरत होती है। तीनों फिर से खेलते हुए समुद्र की गहराइयों में खो गए।